नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर अभिमन्यु और आज इस वीडियो में बात करेंगे इंडियन मेड कफ सिरप के बारे में, जिसकी वजह से 66 बच्चों की मौत हो गई। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो WHO ने एडवाइजरी जारी की, जिसमें उन्होंने बताया कि इंडियन मेड कफ सिरप की वजह से गाम्बिया में 66 बच्चों की डेथ हो गई। ये वो 4 कफ सिरप हैं जिनकी वजह से बच्चों की मौत हुई। रिपोर्ट्स के अनुसार हरियाणा कुंडली में मेडन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड नाम की कंपनी है जो इन कफ सिरप को बनाती है और गाम्बिया में एक्सपोर्ट करती है। बताया जा रहा है कि इन कफ सिरप में डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल की मात्रा नॉर्मल लिमिट से काफ़ी ज़्यादा पाई गई। ये डाई इथाइलिन ग्लाइकोल कफ सिरप में मिठास के लिए डाला जाता है, जिसकी वजह से बच्चों में पेट दर्द, उल्टी, दस्त, सिर दर्द, बेहोशी और किडनी फेलियर देखा गया, जिसकी वजह से बच्चों की मौत हो गई। इस बात पर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ने एक प्रेस नोट रिलीज किया, जिसमें उन्होंने बताया कि ये जो कंपनी है ये इन 4 कफ सिरप को सिर्फ गाम्बिया में एक्सपोर्ट करती है। इनके पास इंडिया में बेचने के लिए कोई भी लाइसेंस नहीं है। तो जो हमारी इंडियन मेडिकल स्टोर हैं उन पर ये दवाइयाँ नहीं मिलती, तो हमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।